तो कैसे हैं फ्रेंड्स। तो आज बताऊंगा मैं वर्लपूल की वॉशिंग मशीन के बारे में। ये आवाज़ क्यों करती है, स्पिन करने पे ये बहुत तेज़ आवाज़ करने लगती है, तो क्या प्रॉब्लम होती है वो मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लें। तो देखिए ये वॉशिंग मशीन है, वॉश पे तो प्रॉब्लम नहीं कर रही है। देखिए वॉश चल रहा है, इसका वॉश में कोई दिक्कत नहीं आ रही है। इसका जो गियर बॉक्स होता है ना, वो वॉश चलाता है, और जो बेरिंग होता है वो स्पिन चलाता है। अब इसके दो बेरिंग होते हैं, जब वो बेरिंग ख़राब हो जाती हैं तभी ये प्रॉब्लम आती है। इसलिए आप इसको जल्दी रिपेयर कराएं, बेरिंग चेंज कराएं। इसमें 5 से 6 हज़ार का खर्चा आता है। तो अगर इसको आप ऐसे ही चलाएंगे तो आपकी मोटर ख़राब हो सकती है और इसमें बहुत बड़ा खर्चा आ सकता है। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।